ये बनाने में काफी मुशक्कत लगती है भाई। तो हैट्स ऑफ टू मो। इसमें हैट्स ऑफ की क्या बात? यार जैसा बिल्कुल देव ने बताया था वही हुआ यार। मोटरसाइकिल डे से याद आया, हम लोग जब कॉलेज में थे ना, सुन रही है, हम लोग जब कॉलेज में थे, इसको मैं काली बिल्ली नेल पॉलिश बोलता हूँ। दिखा एक बार, दिखा एक बार। तो भैया फिलहाल अभी घूमने कब जाओगे? होला अमीगोस। तो भैया आज के ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज है मंडे, पूरे हफ्ते के अंदर मेरा सबसे फेवरेट दिन। नहीं रे, मजाक कर रहा हूँ, अपन भी आप लोग की तरह ही है। आई हेट मंडे। खैर जो भी हो, मंडे तो हर हफ्ते आता रहेगा और अपन का ब्लॉग हर रोज। यार आज उठने में मेरी काफी लेट हो गई। फिलहाल अभी टाइम हो रहा है 11:30, तो फटाफट से ब्रेकफास्ट करते हैं। तो आज के ब्रेकफास्ट में है रोटी और सब्जी, और वो भी नॉर्मल रोटी नहीं, राइस फ्लावर से बना हुआ रोटी। और ये जो रोटी है, ये बनाने में काफी मुशक्कत लगती है भाई। मतलब बनाने में तो मुशक्कत नहीं लगती, इसको सॉफ्ट रखने में काफी ज्यादा परेशानी होती है। तो हैट्स ऑफ टू मो। इसमें हैट्स ऑफ की क्या बात? इतने अच्छी तरीके से बनाती है, तकलीफ होती है, मैंने देखा है बनाने में। तो अभी फटाफट से ब्रेकफास्ट करते हैं और कल का ब्लॉग अभी एडिट भी करनी है। तो भैया ब्रेकफास्ट मेरा हो गया है कंप्लीट और अभी चलेंगे एडिटिंग करने। बस उसके पहले नहा ही लेते हैं भाई। 2000 years later. यार जल्दी जल्दी होना शायद मेरे नसीब में ही नहीं लिखा हुआ है। फिलहाल अभी टाइम हो रहा है दोपहर के 3 और फिर से आ गया था अर्जेंट ऑफिस का काम। नहा तो मैंने कब का ही लिया था, लगभग 1.5-2 घंटा पहले। अभी तक एडिटिंग स्टार्ट भी नहीं कर पाया है, लंच भी नहीं किया है। तो अभी जा रहे हैं लंच करने, फटाफट से आते हैं और एडिटिंग स्टार्ट करते हैं। तो भैया लेट आज सबका ही हो चुका है, तो बातें बंद करके खाना खाते हैं फटाफट से। बट फिर भी दिखा देते हैं कि आज का मेन्यू क्या है। ये है बॉइल्ड आलू और क्या है ये, करेला। और ये कौन सा साग है, ये कोलमी, इसको बोलते हैं कोलमी साग बंगाली में। और ये है दाल और ये है मछली। कौन सा मछली है? पार्स। तो फटाफट से खाते हैं भाई। तो भैया फाइनल एडिट करने बैठ गए हैं, रादर बैठ पाए हैं। और ये रहा मेरा लैपटॉप। और फिलहाल अभी फटाफट से एडिटिंग कंप्लीट करते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं। One eternity later. तो भैया ब्लॉग की एडिटिंग कंप्लीट हो चुकी है और अपलोड भी हो चुकी है। तो फटाफट से देख लो, मतलब आपने तो देख ही लिया होगा, फिर से देख लो। और अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो जरूर देख लो। तो फिलहाल अभी टाइम हो रहा है शाम के 7:19 और मो लाई है मूढ़ी बनाकर। तो ये है मूढ़ी और मेरी फेवरेट चीज नारियल और प्याज। ये है प्याज, हरी मिर्च भी है। नारियल मेरी फेवरेट है, प्याज मेरी फेवरेट है, मिर्च फेवरेट नहीं है। तो भैया फिलहाल अभी मुरमुरा खाते हैं और उसके बाद हम लोग देखेंगे लोकी का सेकंड एपिसोड, क्योंकि अभी तक मैंने उसको नहीं देखा है। और आज हो गया है लगभग मंडे और वेडनेसडे को फिर से थर्ड एपिसोड आ जाने वाली है। तो अभी तक नहीं देखे है सेकंड एपिसोड, अच्छा नहीं लगता है, तो देख लेते हैं भाई। तो भैया मुरमुरा हमने कर लिया है खत्म। ये रहा सारे बर्तन, सब खाली है। और ये जो चीज है, ये है नेल पॉलिश मो का। इसको मैं काली बिल्ली नेल पॉलिश बोलता हूँ। दिखा एक बार, दिखा एक बार, दिखा काली बिल्ली नेल पॉलिश। ये देखो भाई, काली बिल्ली नेल पॉलिश। वैसे मुरमुरा काफी अच्छा बना था। तुम्हें तो बहुत सारे नारियल और बहुत सारे प्याज। हाँ, नारियल हो तो प्याज इतना ज्यादा नहीं लगता है, सिर्फ प्याज थोड़ा बहुत हो, नारियल बहुत सारे होने चाहिए। नारियल बहुत सारे दिए। हाँ, इसीलिए बहुत बढ़िया लगा मुझे। तो भैया फिलहाल अभी सुनो फिलहाल अभी कुछ नहीं है। घूमने कब जाओगे? जब लॉकडाउन खुलेगा। ऑफिस नहीं जा पा रहे हैं, वो लोग भी बोर हो रहे हैं। पता है मुझको आप लोग बोल रहे हो, बट मतलब कुछ कर नहीं पा रहे हैं। अभी क्या करेंगे, मतलब ऑफिस नहीं जा पा रहे हैं। ऑफिस के लिए एक पास ढूंढ रहे हैं, कब से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसको लेकर माथापच्ची करे जा रहे हैं, बट बन नहीं रहा है। तो अभी शायद हो जाएगा, कल शायद ऑफिस में जाऊंगा। बट घूमने हम जाएंगे तभी जब लॉकडाउन खुलेगा, उसके पहले नहीं जा सकते। वो तो मैं भी जानती हूँ, मगर आप तो थोड़ा इधर उधर, थोड़ा घर से निकल के इधर उधर वॉक पे भी चले जाए तो वो भी घूमना है मेरे लिए आज। वो तो है। सारा दिन इस कमरे उस कमरे ऊपर, इस कमरे उस कमरे बाथरूम, इस कमरे उस कमरे नीचे, यही तो कर रहे हैं। वही तो कर रहे हैं, क्या करेंगे बता। मतलब कमरे खेल रहे हैं, क्या करेंगे, ब्लॉग भी तो वही बना रहे हैं भैया। तो इसीलिए मैं बोल रहा था कि फिलहाल अभी लोकी देखते हैं। टीवी हमने ऑन कर लिया है, तो देखते हैं। और क्या, आप में से कितने लोग आज योगा किए जरूर बताना कमेंट पर, क्योंकि आज है इंटरनेशनल योगा डे। मोटरसाइकिल डे भी है आज। हाँ, आज है वर्ल्ड मोटरसाइकिल डे।
बट हम है घर के अंदर, कुछ कर नहीं सकते, बस इंस्टाग्राम के स्टोरी पर फोटोज डाल देंगे और क्या। अच्छी कुछ बात करना है, नहीं ये इंस्टाग्राम बहुत दिनों से नहीं खुले हैं मैंने। नहीं कूल है, सारा दिन तो फोन पे लगी रहती है। और नहीं आज बहुत सारे काम किए मैंने। तो अभी चालू करें लोकी? तो चलिए शुरू करते हैं। यार मोटरसाइकिल डे से याद आया, हम लोग जब कॉलेज में थे ना, सुन रही है, हम लोग जब कॉलेज में थे तब एक वीडियो बहुत ही ज्यादा वायरल हुआ था। उसमें ऐसा था कि मोटरसाइकिल जो है उसका मतलब ब्रांड जो है, मान ली यामाहा, होंडा, सुजुकी, हार्ले डेविडसन, ये सब जो कंपनियां हैं उनके मोटरसाइकिल्स के साउंड बिल्कुल उनके कंपनी के नाम जैसा ही होता है। देखिए तुमने वो वीडियो? मैंने तो नहीं कभी देखी? ऐसा वीडियो नहीं देखा। मैं दिखाता हूँ, पकड़ तो पकड़, मैं दिखाता हूँ कैसा था। उतना तो हो नहीं पाएगा, मैं दिखाता हूँ कि समझ लो यामाहा, यामाहा का साउंड कैसा होता है। यामाहा, यामाहा। अब सुन सुजुकी, अभी होंडा सुन, होंडा का साउंड सबसे बढ़िया होता है। होंडा कैसा है? अभी सुन हार्ले, हार्ले। तो भैया एग्जैक्टली तो मैंने कर नहीं पाया बिल्कुल भी। जो वीडियो था उसमें बहुत ही अच्छी तरीके से डेमोन्स्ट्रेट किया हुआ था। वो वीडियो को शायद आप लोग यूट्यूब में ढूंढ सकते हो अगर आप सर्च कर सकते हो तो बहुत दिन पहले का वीडियो था यार, मैं जब कॉलेज में था तब का वीडियो था। तो देखो अगर ढूंढ पाते हो तो बहुत ही बढ़िया वीडियो है। A few moments later. यार जैसा बिल्कुल देव ने बताया था वही हुआ। फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद देव के साथ मैंने बात करा था वीडियो कॉल में, वो मैंने ब्लॉग पे भी दिखाया था। तब उसने बताया था कि एक कैरेक्टर है जो कि है लेडी लोकी, वो शायद ये लोकी हो सकता है। मतलब क्या बताएंगे, बिल्कुल वही निकला। और अनफॉर्चुनेटली मैंने उस ब्लॉग में वो वाली पार्ट डाला नहीं था, क्योंकि मैं सोच रहा था कि शायद ये स्पॉइलर हो जा रहा है, तो इसीलिए मैं डाला नहीं था। बट अब सोच रहा हूँ यार अगर डाल देता तो अच्छा रहता। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ देव इज ए प्योर मार्वल फैन, उसने सही गेस कर लिया था। तो फिलहाल दूसरा हमारा जो एपिसोड है लोकी का वो हो गया है कंप्लीट। अभी फिलहाल टाइम हो रहा है 10:30 और अभी हम लोग चलते हैं डिनर करने। तो भैया डिनर हमारा हो गया है कंप्लीट, तो अभी सोने की तैयारी करते हैं। और कल मुझे जाना है ऑफिस। उस दिन तो ऑफिस जाना कैंसिल हो गया था, बट कल मैं ऑफिस जा रहा हूँ। ऑलरेडी मैंने पास निकाल लिया है, पास ही का इशू हो रहा था 4-5 दिन से। तो आई होप के रास्ते में कोई दिक्कत नहीं होगी। मे बी मैं कल ब्लॉग में भी ले लूँ कि ऑफिस जा रहा हूँ ये वगैरह। तो फटाफट से अभी सो जाते हैं क्योंकि कल सुबह उठना पड़ेगा। तो इसी नोट पे इस ब्लॉग को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर आज का शॉर्ट एंड सिंपल ब्लॉग आपको पसंद आया है तो लाइक करो, हो सके तो शेयर करो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए टेक केयर, नॉट वेमस। रोज तुम यहाँ पर आते हो और बोलते हो अपलोड हो चुकी है, आप देख लो। रोज होती अच्छा आज का अपलोड हो गया तो फिर छुट्टी आज भी देखेंगे। फिर तुम बोलते हो नहीं आप तो देख ही चुके हो। तब मेरे समझ में आए काल वाला ब्लॉग। ये 3 दिन की मेरे साथ हुआ है, 3 दिन।